तो देखो दोस्तों, ये है बजाज ऑप्टिमा ऑटो रिक्शा। अब इसका काम जो है, इसका हाफ इंजन खोल रहे हैं और इसका क्राइंग का काम है। तो जमीर भाई आपको बताएंगे क्या काम है। क्या काम है जमीर भाई? भाइयों और बहनों और अन भाइयों, क्या बोला तूने? अभी कैसा है मालूम है क्या? इसमें आवाज़ आ रही थी। आवाज़ बोले तो क्या, कट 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 आवाज़ आ रही थी। अभी आवाज़ आगे धीरे धीरे आवाज़ बढ़ती है। इसके लिए कैसा है, थोड़े में काम कर को लिए तो अच्छा रहता। अगर वैसा तुम चलाए हेड ब्लॉक वो पूरा जाता तुम्हारा। तो अब क्या करना पड़ेगा लेक जाको? अभी इसको है ना टर्नर के पास जाको कनेक्टिंग रॉड वो मार को लेना पड़ेगा। नहीं बोले तो 4-5 हज़ार में खर्चा आता। ठीक है। हाँ हाँ। तो ये देखिए दोस्तों, जमीर भाई ने आपको जमीर भाई ने आपको कैसा समझा दिया सब। तो अब आप वीडियो को पूरा देखिए तो आपको समझ में आएगा कि क्या काम हुआ, क्या है क्या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो चलिए, तो ये देखिए दोस्तों, उधर से नयूम भाई अब इसका क्लच का जो बीच में वाला अपना नट आता है 21 का जो आता है 21-22 का, वो खोल रहे हैं। वो थोड़ा टाइट होता है, उसका पाना लगा के खोलना पड़ता है। ये देखिए, रुको सड़क पर। इसको ज़्यादा झटका देना नहीं है कि स्लिप हो जाएगा दोस्तों। हमारे मतलब नयूम भाई और जमीर भाई दोनों की ताकत लगाते हुए तुमसे ना हो पाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, जमीर भाई अभी गाड़ी उठाकर खोल रहे हैं। इसको नहीं खुल रहा है बोल के, कैसा इसको आराम से खोलना पड़ता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसको झटका नहीं देना है, इसको एक लेवल से खींचना है या दबाना है उसको, पाइप को। वो कैसा है, इसको झटका देने से स्लिप हो जाता है नट। लोग दुनिया के कुछ ये देखिए, मुझे बोलो। ये देखिए दोस्तों, क्लच पेल्ट बाहर आ गए। एक मन नहीं। ये देखो दोस्तों, ये है मैग्नेट कॉइल। इसमें से आपको करंट सप्लाई होएगा, बैटरी में चार्जिंग होएगा, हर चीज़ होएगा इसके अंदर। इसके ये रहा तो गाड़ी चलती है। और ये ख़राब हो गई तो वो जो कॉइल जो दिख रही है वो तांबा पूरा काला हो जाता है ना जमीर में। फिर चार्जिंग नहीं होती गाड़ी, चार्जिंग नहीं होती गाड़ी और करंट सप्लाई नहीं होता इसकी वजह से। ये देखिए दोस्तों, अब ये क्राइंग का नट है ना, अभी क्राइंग फाइनली बाहर आ जाएगा दोस्तों। फाइनली ये देखिए दोस्तों, क्राइंग अभी बाहर आने वाला है। जमीर भाई काड़ी डाल रहे हैं उसके अंदर। ये देखिए, काड़ी बाहर आ गई इधर से। ये गाड़ी, ये पिन होती है दोस्तों अंदर, ये बाहर निकलने के लिए उसको कुछ तो काड़ी डाल के, ये देखिए ऐसे ऐसे बारीक काम होते हैं दोस्तों। तो इसको करना होता है। देखिए, ये चक्कर निकल गया है अभी। ये निकालो। ये देखिए, ये जो है चाबी बोलते हैं इसको, ये डी के जैसा जो है, डी चाबी लॉक होते हैं दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, वो घेर का जो चक्कर होता है उसके ऊपर मारना है ऐसे, इधर से निकलेगा ये बीच में जो है ये दो हिस्से हैं। ये देखिए गियर का ये निकल गया है, इधर से एक पिन निकाल दिए है गियर की। चिट्टी बना ले छोटा सा। ये देखिए अंदर से जो ये आठ के बोल्ट है ये खोल लेना है अभी, तो मेरे पास इसको खोलने वाली है अभी। ये देखिए दोस्तों अभी ये नट खोल दिया है मेरे भाई बोल्ट। मोबाइल ऑयल मध्ये पडले के लिए माहिती पडतं है। ले हल्लू ले इसको बाहर, हल्लू ले बाहर, ले हल्लू ले कैस दुआ से ले तो कैस ये पकड़ो तो हाँ छोड़ पकड़ ले हाथुडी ले कूलरच्या मोटराचा आहे म्हणला, मोटराचा आहे म्हणला. चल म्हणलं जाऊ 12 mm इधर ले चल की म्हणलं जाऊ. छोटा टीव्ही आहे माझ्या लोकांना 400 रुपये देतात छोटा टीव्ही. दुसरा देऊ पूरा काम करें ना बता दो। उधर की भी अच्छा है ना. कभी कभी कैसा होता है ये बेरिंग काटते ना उन्होंने मार पड़ता है, काढणार ना जरा. बेरिंग काट को तो रॉड मार ऐसा कहाँ बैठता फिर अंदर की पिन बिन बेरिंग सब आती है निकली क्या अच्छा चलाने का अभी क्या नहीं। तो दोस्तों ये देखिए ये बजाज ऑप्टिमा ऑटो रिक्शा का क्रैंक है, ये देखिए देख सकते हैं आप इसके वो अंदर। गया वो डालो फिलहाल अभी जितना कम में हुआ उतना कम में चाहिए। ये बेरिंग खराब हो गई है, फिर बेरिंग डालना है इसके अंदर। ये दिखा एक मिनट रुको। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़.